दोस्तों सीके मेडिसिन इन्फॉर्मेशन चैनल में स्वागत है। दोस्तों मैं आज आपको मैकबेरी एलएस कफ सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ। उसको खाने से क्या फ़ायदा होगा, क्या साइड इफ़ेक्ट होगा, क्या बेनिफिट होगा। दोस्तों ये मैकबेरी एलएस कफ सिरप मैक्लाइड प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का है। दोस्तों उसको खाने से क्या फ़ायदा होगा मैं उसी के बारे में बताएं। दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया, नाक से पानी आ रहा है, आपको खांस हो रहा है, आपके बहुत ज़्यादा खांसी हो रहा है, कफ जम गया है उसी में, आपके बहुत ज़्यादा नाक बंद हो गया हो, सर्दी की वजह से नाक बंद हो गया हो, आपको बुखार हुआ हो, आपको सर्दी की वजह से आपके गला बैठ गया हो, गले में दर्द हो रहा हो, गले में हिचकिच हो रहा हो, आप ठीक से बात नहीं कर पाते, गले में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, आपके सीने में कफ जम गया हो, कफ की वजह से आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रहा है, छींक हो रहा है, सीने में कफ की वजह से आप ठीक से सांस नहीं ले पाते, सर्दी की वजह से आपके गले में इन्फेक्शन हो गया है, थ्रोट इन्फेक्शन हो गया है, आपके सीने में इन्फेक्शन हो गया, इन्फेक्शन की वजह से बहुत ज़्यादा खांसी हो रहा है। दोस्तों खास दर्द के लिए कफ सिरप है। आपको खांसी हो रहा है इस कंडीशन में और बहुत ज़्यादा सर्दी की वजह से इस कंडीशन में आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये सिरप यूज़ कैसे करना है। दोस्तों दिन में 10 ml 3 बार एडल्ट डोजेस, दिन में 10 ml 3 बार, सुबह दोपहर और शाम को खाना खाने के बाद दोस्तों ये सिरप लेना है। दोस्तों ये स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में आता है, बहुत अच्छा टेस्ट भी लगेगा, महसूस होगा। दोस्तों आइए उसका कंपोजिशन देखते हैं। दोस्तों उसका कंपोजिशन देखिए, लिबोसर्बोटामोल 1 mg है, आम्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg है, यूपीसाइन IP 50 mg है। दोस्तों ये था मैकबेरी एलएस सिरप का कंपोजिशन। दोस्तों ये शुगर फ्री बेस आता है। दोस्तों देखिए शुगर फ्री आता है। दोस्तों शुगर पेशेंट भी ये कफ सिरप यूज कर सकते हैं। दोस्तों ये बोतल में 100 ml आता है, एक बोतल में। उसका प्राइस भी देख लेते हैं कितना आता है। दोस्तों 100 ml को 99 रुपया पड़ता है। दोस्तों ये अच्छा कंपनी का सिरप है, ये नंबर 1 प्राइवेट लिमिटेड मैक्लाइड कंपनी का है। दोस्तों ये किसी भी मेडिकल शॉप पर आपको मिल जाएगा। दोस्तों ला के यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये था मैकबेरी एलएस सिरप के बारे में जानकारी।